अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला और यहाँ तशरीफ़ लाए। एलान मार्केटिंग और वेस्को बिल्डर की एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है। मोर देन 35 ईयर से एज अ बिल्डर काम कर रहे हैं। आज जो हमने ये प्रोग्राम किया था स्विस सूइट्स इस्लामाबाद एयरपोर्ट के नाम से, जो कि हॉस्पिटलिटी में आप समझे कि हमारा चौथा प्रोजेक्ट है जो अभी हम डिलीवर करने जाएंगे इंशाल्लाह। इसमें हमारे पास 2 फ्लोर जो हैं वो कमर्शियल के हैं, लोअर ग्राउंड और ग्राउंड, और बाकी 3 फ्लोर इसमें हमने अपार्टमेंट्स के दिए। और ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जितने प्रोजेक्ट्स हैं, जितना ये उन प्रोजेक्ट्स में एक प्रोजेक्ट है जो बहुत तेज़ी से सेल हुआ है। तकरीबन 80% प्रोजेक्ट हमारा सोल्ड है, लिमिटेड इन्वेंट्री इसमें रह गई है।